हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज जो है बाइक के ऊपर जो है निकला हुआ है, इसके स्टार्ट नहीं हो रही थी ये, तो मैकेनिक को दिखाया। वो कह रहा था कि इसका इंजन में प्रेशर नहीं है इंजन में। तो खुद ही खोल के देख रहे हैं, देखते हैं क्या है। अगर इंजन का मसला है तो वही मानते हैं, लेकिन पहले चेक करते हैं इसको क्या है क्या नहीं है। इसमें पेट्रोल डालते हैं, पेट्रोल डाल के इसको स्टार्ट करते हैं। तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इसको स्टार्ट करते हैं, देखते हैं किक लगा के क्या पोजीशन आ रही है। तो शॉक उठा के किक मारेंगे, थोड़ा सा पेट्रोल नीचे आ जाए कार्बोरेटर में। स्टार्ट नहीं हो रही है, प्लग निकालते हैं इसका। प्लग खोल के सबसे पहले करंट चेक कर लेते हैं प्लग खोलने से पहले। तो ये हम इसको वायर जो है प्लग के पास रखते हैं। कोई इतना मुश्किल नहीं है यार, ये आप घर पे कर सकते हो। बाइक आपकी स्टार्ट नहीं हो रही तो अगर कभी किसी जगह फंस गए हो तो उसके लिए बहुत अच्छी चीज़ है, आप देख लो। एक प्लग पाना होना चाहिए आपके पास और ब्रश होना चाहिए। ये देखें करंट सही आ रहा है, भरपूर करंट आ रहा है इसमें, कोई मसला नहीं है करंट का इसमें। तो ये दो ही मसले होते हैं, ये करंट का मसला होता है, ये पेट्रोल नहीं होता गाड़ी के अंदर। वो करंट सही आ रहा है तो बाकी हम इसका प्लग देखते हैं खोल के, इसका प्लग किस पोजीशन पे। प्लग का मसला भी नहीं है ये। जब इसका प्लग निकाल लिया, प्लग निकाल के हम इसको देखते हैं। ये देखें इसका प्लग बिल्कुल ब्लैक हो रहा है और इसके ऊपर जो है वो काफ़ी कार्बन है। उसकी वजह से करंट पास नहीं होता है तो गाड़ी भी स्टार्ट नहीं होती है। तो करना ये है कि हमने कि एक अदद लोहे का जो ब्रश आता है उससे हम इसको साफ़ कर लेंगे और अच्छी तरीके से साफ़ करेंगे ताकि ये बिल्कुल क्लीन हो जाए, क्लियर हो। प्लग नया है अभी ये, लेकिन ये जो गाड़ी है ये थोड़ा सा मेरे ख्याल में ऑयल फेंक रही है जो कि प्लग पे आ जाता है। ये हमने इसको रेगमाल से फिर साफ़ कर लिया है। अच्छा रेगमाल लगा के इसको अच्छी तरीके से क्लीन कर लेंगे हम रेगमाल के ज़रिए। हमने इसको साफ़ कर लिया है। उसके बाद हम इसका जो एज जो होता है इसको गैप को कम करेंगे। थोड़ा गैप ज़्यादा है इसमें, गैप को हमने कम किया थोड़ा। हाँ बिल्कुल माइनर सा गैप रखते हैं इसके अंदर कि आपको इसमें से झिरी नज़र आए बस सिर्फ। तो ये हम लगा देते हैं इसको, प्लग को वापस फिट करते हैं। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। भाई अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आती है, अगर मैं कुछ गलत कर रहा हूँ तो मुझे ज़रूर बताइएगा। लेकिन ये प्रैक्टिकल होता है, बिल्कुल रियल प्रैक्टिकल होता है, इसमें गलती शादो नादिरी होती है। बहरहाल अगर आपको कोई मिस्टेक लगती है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मुझसे बताइए ताकि मैं उसकी इस्लाह करूँ। इसको मैं टाइट करने के बाद अच्छा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा यार, क्योंकि सब्सक्रिप्शन जो है वो कम है, व्यूज़ भी लोग देख लेते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। तो सब्सक्राइब ज़रूर किया कीजिए यार, बड़ी मेहरबानी आपकी। मैं बहुत अच्छी वीडियोस लेके आता हूँ और ये बिल्कुल प्रैक्टिकल वीडियोस होती हैं मेरी, जिसमें किसी भी किस्म का फेक नहीं होता है। जो भी कुछ है वो रियल है, आपके सामने होता है। इसमें कोई एडिटिंग नहीं होती है, इसमें कुछ नहीं होता, क्योंकि ये मेरी अपनी चीज़ें होती हैं जो मैं सही कर रहा होता हूँ, इसलिए इसमें किसी भी किस्म की वो नहीं होती है। प्लग हमने लगा दिया है, इसको हमने प्लग का कैप लगाते हैं इसमें। फिर उसके बाद हम इसको किक लगा के स्टार्ट करके देखेंगे। फिट कर दिया, किक लगाएंगे। अच्छा लगाए कि गाड़ी भी स्टार्ट नहीं हो रही है,
थोड़ा सा डाउट है, मैकेनिक ने मुझे कहा था कि इसका प्रेशर ख़त्म हो गया है, तो मैं एक बार प्रेशर और चेक कर लेता हूँ। उसको मैंने खोल तो दिया था इसको, उस टाइम पे मैंने प्रेशर चेक नहीं किया। मैं इसको प्रेशर चेक करता हूँ, अगर प्रेशर ठीक है तो फिर कोई इशू नहीं होगा। फिर वो गाड़ी ठंडी भी होने की वजह से भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। 4-5 दिन से ये बंद खड़ी हुई थी, मुझे ज़रूरत नहीं होती है गाड़ी की, इसलिए इतनी वो ज़रूरत नहीं थी मुझे। दूसरी गाड़ी है मेरे पास 125 है, तो वो मैं यूज़ करता हूँ। घर में खड़ी रहती है, करीब आने जाने के लिए, काम के लिए इस्तेमाल में आती है। तो इसका प्रेशर चेक करते हैं। इसका प्रेशर क्या कह रहा है इसका। इसको हम जो प्लग की जगह है उस पर बंदी लगाएंगे, बंद करेंगे, उसके बाद हम इसको किक लगाएंगे। इसको बाकायदा एयर का प्रेशर होता है, अंदर से प्रेशर से एयर आएगी। अगर प्रेशर बना रही है गाड़ी तो कोई ज़रूरत नहीं है इंजन को छुड़वाने की। हमारा इंजन बिल्कुल ओके है, ये बिल्कुल ओके इंजन है। प्लग दोबारा से लगा दिया मैंने, गाड़ी के साउंड सुनना है, अब गाड़ी स्टार्ट हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। तो इस तरीके से ये डन हो गया है। थोड़ी कीकें लगाना पड़ी थी मुझे, मैंने शॉर्ट की है वीडियो, तो 2-4-5 कीकें लगाई हैं, उसके बाद गाड़ी स्टार्ट हो गई। अब सामने गाड़ी स्टार्ट है। तो बार बार कह रहा हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा भाई, कमेंट कीजिए, जितना हो सके शेयर कीजिए। आपकी मेहरबानी। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह हाफ़िज़। थैंक यू वेरी मच।